They say all happy journeys have a certain end, but it's the memories that will stay with you forever. District, state, regional, and national level, we won it all. People questioned, "Aren't you tired of winning?" And our answer was always no, because you shouldn't ever get tired of something that provides you ecstasy. We will surely miss all the giggles, scoldings, and the love that everyone provided us. Our flame for motivation and will to win never extinguished. We thank Anjali ma'am, Rishabh sir, Gaurav sir, Ekta ma'am, Tabbu ma'am, and Varun sir for always guiding us to the path of champions that we are at right now. And this is to all our teammates. Thank you for being such a good team. And we will always, surely, miss all the tantrums and laughs that all of us shared. Never give up on music and strive for what's best for you. At last, everything that matters is the ultimate end. भारत विकास परिषद ने आयोजित करी समूहगान प्रतियोगिता भेंट से। भारत विकास परिषद ने आयोजित करी समूहगान प्रतियोगिता भेंट से एस्टर पब्लिक स्कूल के बच्चों ने प्रतियोगिता में भाग लिया दिल से। कुछ मीठे कुछ चटपटे पल साथ बिताए हमने, कुछ मीठे कुछ चटपटे पल साथ बिताए हमने। सौभाग्य है हम सभी का कि हमने पाया आपको अपने जीवन में। सितारगंज में हमने ऐसा धूम मचाया, सितारगंज में हमने ऐसा धूम मचाया, गाते गाते धरती पर भूकंप भी आया। वो पल बड़े डरावने थे, वो पल बड़े डरावने थे, लेकिन लगे बड़े सुहावने। सुबह हुई गुरुद्वारे में दर्शन पाया, सुबह हुई गुरुद्वारे में दर्शन पाया। एक बार फिर से हमने अपने आप को विजयी बनाया। एक नई ऊर्जा के साथ ताजमहल का किया दीदार, एक नई ऊर्जा के साथ ताजमहल का किया दीदार। भगवान श्री राम के आशीर्वाद लेकर पार किया हमने आखिरी विजय का द्वार। कभी डांट लगाई कभी किया दुलार, कभी डांट लगाई कभी किया दुलार। ड्रेस वापस न करने पर हमको खूब लगी फटकार, लेकिन उसके पीछे भी हमें मिला कभी इंतहा प्यार। बहुत लंबा सफर था हमारा, संगीतमय हो गए हम, बहुत लंबा सफर था हमारा, संगीतमय हो गए हम। जान लिया हमने हम सब नहीं है किसी से कम। धन्यवाद है आपका प्रधानाचार्य और उप प्रधानाचार्य जी, धन्यवाद है आपका प्रधानाचार्य और उप प्रधानाचार्य जी। गर्व करते हैं बहुत इस जीत पर हम सभी। संगीत का परचम हमने राष्ट्र में लहराया, संगीत का परचम हमने राष्ट्र में लहराया। गायन प्रतियोगिता ने हमें राष्ट्र विजेता बनाया। धन्यवाद।